आरआरबी जेईई एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए बहुत ज़रूरी है हमें उसका एग्ज़ाम पैटर्न और उसका सब्जेक्ट वाइज एनालिसिस और सिलेबस का इन डेप्थ कवरेज का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी। तो एग्ज़ाम पैटर्न और सिलेबस मैं आपको स्क्रीन पे दिखा दे रहा हूँ। साथ ही साथ यहाँ पे आपको उन टॉपिक का याद रखना है कि कौन से टॉपिक आपके सिलेबस में है और कौन से नहीं है। और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि सब्जेक्ट वाइज वेटेज भी कि कौन कौन से टॉपिक आपके कितने मार्क्स के आ रहे हैं। उन्हीं टॉपिकों को आप ज़्यादा ध्यान दीजिएगा कि मैथ साइंस ये जो चैप्टर वाइज वेटेज, साथ ही साथ CVT 2 का भी वेटेज दिया है और इसकी आप PDF हमारे वीडियो की डिस्क्रिप्शन से या टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर लीजिएगा।